night before my birthday, or the birthday celebration has started already. Yay! Pizza. बहुत दिनों के बाद पिज्जा बाहर से ऑर्डर किया है, ब्रॉडवे से किया है, क्योंकि ज़हरान वांटेड, क्योंकि जनाब वो ये चेक करें ज़रा इस बच्चे को, इस बच्चे को चेक करें ज़रा। ज़हरान आई थिंक यू शुड, ओह माय गुडनेस, इट्स गॉन, ऑल गॉन, सब गया। तो हो ये रहा था कि इसके साथ ये ब्राउनीज क्या ये, अच्छा मुझे इसका नहीं पता था, ये मेरे हस्बैंड ने ऑर्डर किया, और ये आई थिंक सॉस वगैरह होगी इसके अंदर। ज़हरान, इट्स मामा's birthday. Say happy birthday, mama. Say. He wants pizza. My birthday gift is here. Yay. फरहान अभी आए हैं, ये मुझे लेना तो था लेकिन ये अभी ले आएंगे, ये मुझे नहीं पता था। So happy. अस्सलाम वालेकुम everyone. So today is 26th and it's my birthday. और बाहर हो रही है बहुत ज़्यादा बारिश, अब शायद थमी है लेकिन काफ़ी देर बारिश हुई है, आज अभी दोपहर का टाइम है और आई एम वेरी एक्साइटेड। तो अभी मैं थोड़ा सा काम कर रही थी, अभी मैं करी थी ये ज़हरान के सॉर्ट कर रही थी, पैम्पर्स वगैरह, यू कैन सी दैट, या ये सब मैंने लगाए हैं इधर इसके अंदर। और या इसके अलावा अभी मुझे खाना बनाना है, अभी मुझे केक भी देखना है। बाहर एक्चुअली इस वक्त बहुत सारे लोग खड़े हुए हैं तो मैं आपको दिखा नहीं सकती, लेकिन बारिश जो है वो अच्छी खासी तेज़ हो रही है। या Zahran, can you please wish Mama a very happy birthday? Happy birthday, Mama. Ow! Happy birthday, Mama. Mama को क्यों मारे आप? Ooh, it's thundering outside. Zahran, can you please wish me? Happy birthday, Mama. आप उसके पीछे क्यों पड़ा है बेटा, वो गिर जाएगा बेचारा। Can you please wish me? Please, Zahran. Happy birthday, Mama. Zahran, can you share? Can you share? Okay. Okay. He says okay. Can you share? Can you share? Please? Okay. Okay. और इसके अलावा मेरा बेटा हैप्पी भी बोल रहा था लेकिन अभी नहीं बोल रहा। ज़हरान, कैन यू से हैप्पी? हैप्पी। ज़हरान, कैन यू से हैप्पी? I know you're happy, you're excited, but can you say it, please? Abba? Bye bye. Yeah. So, तो ये जनाब जो कल बोल रहे थे हैप्पी हैप्पी हैप्पी, लेकिन अभी नहीं बोल रहे। सो या और बारिश बहुत मज़े की हो रही है, हम लोग कभी चाय एंजॉय करें। यस, कैन यू हियर दैट? आपको आवाज़ आ रही है? थंडरिंग आउटसाइड। तो ज़हरान, ओ माय गॉड, जस्ट लुक एट दिस गाय। ये मैंने सारा अभी मैं अरेंज करके गई हूँ। ज़हरान, यू आर नॉट सपोज्ड टू डू दिस। ओ माय गॉड, लेट मी स्टॉप हिम।
Zahran. Are you liking the rain? Zahran, it's Mama's birthday. You didn't wish me. You did not wish me. Did you say happy birthday to Mama? If you're happy and you know, clap your hands. No, don't hit me. You clap. Yeah, like that. Oh my God. ये तो बहुत तेज बारिश हो रही है भाई। अच्छा अब मैं अपने चाय एंजॉय करने लगी हूँ, इस बच्चे को नीचे रखने लगी हूँ। आओ तरह अल्लाह वक्त बाहर बारिश बाहर ना आज़ाद हो रही है तो इससे अल्लाह वक्त पर